नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज कुछ हटके ही बनाएंगे। सर्दी का मौसम है, कभी देखो बारिश, कभी सर्दी, कभी गर्मी लग रही है। तो घर घर में बड़ों को, बच्चों को सर्दी, जुकाम, खांसी, क्यों ना घर का नुस्खा बता दूं। मैं तो अपने घर वालों को घर का ही नुस्खा बताती हूँ। काढ़ा बना के पिलाती हूँ। भले दवाई लेके आते हैं लेकिन फायदा कम पड़ता है, तो मैं काढ़ा बनाती हूँ। बड़े भी पीते हैं, बच्चों को भी पिलाइए। ये उसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए, अपने घर से ही निकल जाएगी चीज़ें। ये 1 गिलास पानी डालती हूँ। गैस को चालू कर दूँगी। ये सामग्रियाँ मेरे को चाहिए। अदरक, काली मिर्ची, ये 10 से 15 काली मिर्ची खड़ी डालेंगे। 2 लौंग, इसको मुलेठी बोलते हैं, मिट्टी काटी बोलते हैं सिंधी में, मुलेठी। ये है अजवाइन। अजवाइन गले को राहत देती है, इसको सुआ बोलते हैं। ये आपको कौन सी भी जो जड़ी बूटियों की दुकानें होती है ना, वहाँ पे आपको मिल जाएगी, नहीं तो किसी किराने की दुकान पे मिल जाएगी। ये खांसी के लिए बहुत ही रामबाण है। और ये 1 इलायची। अभी अदरक को कीसूंगी। ये अदरक का टुकड़ा मैंने 1 इंच का कीसा। और ये तुलसी के पत्ते, 5 से 7 तुलसी के पत्ते अच्छे से धो के। अगर आपको तुलसी के पत्ते घर में नहीं है तो आप किसी भी फूल वाले को बोलेंगे ना, तो आपको तुलसी के पत्ते दे देंगे। अगर फिर भी नहीं मिलते हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है। ये 1 मुलेठी का टुकड़ा, मुलेठी का पाउडर भी आता है। लौंग, काली मिरी, इलायची, अजवाइन और सुआ। आप देख लीजिएगा, ऐसे बीज आते हैं। और ये है मेरे पास लेमन टी। इससे भी आपका मोटापा भी कम होगा और खांसी में राहत मिलेगी। ये छोटी सी चमची आप डाल दीजिए, ये राशि। और गुड़, गुड़ भी जितना पकेगा ना उतना आपको राहत मिलेगा। ये इतना सा मैंने गुड़ लिया है, 1 चम्मच चूरा करके, और थोड़ी चुटकी हल्दी की। आप आज ही बना के देखिएगा। अगर सर्दी खांसी न उतरे तो आप मेरा चैनल ही देखिए, इतनी सी चुटकी देखिएगा दोस्तों, गारंटी से फायदा होगा। अब ये 1 गिलास पानी डाला है ना, ये उकलने दीजिए 15 मिनट तक। इसमें से 1 कप हो जाएगा ना, फिर आप इसको छान के और गरम गरम पियेंगे काढ़ा, तो आप 3 दिन ऐसा पीना, तो आपकी खांसी छूमंत है। 15 मिनट मैंने उकाला है। 1 गिलास में से 1 आधा कप हो गया। अब ये छान के अच्छी तरह जितना उबालोगे उतना ही अच्छा रहेगा। ओके, छलनी में दबा दबा के मुलेठी को भी दबाएंगे। तुलसी के पत्ते, अदरक वैसे तो पीस के ही डाला है। ये देखिए, काढ़ा बना के पिए और आपको इतना मजा आएगा। आपकी खांसी हो गई छूमंतर। 3 दिन पिलाना। रात को सोते समय फिर उसी तपेली में पानी डाल के रख देना, उसको बोलते हैं बासी काढ़ा। वो गर्म करके सुबह पिलाना और रात को। इतना टेस्टी भी लगेगा, अच्छा भी लगेगा, और खांसी, सर्दी, जुकाम छूमंतर। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाय।